तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारे पास ओप्पो A17K आया हुआ है, मात्र 4 दिन पुराना है। और ये भाई साहब बाइक से गिरे और ट्रक के नीचे आ गया। ये ट्रक के नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं इसकी इस तरह की हालत हो चुकी है। अब इसमें डैमेज क्या क्या हुआ है मैं आपको बताता हूँ। इसका बैक ढक्कन और डिस्प्ले और मिडल, ये आप देख रहे हैं मिडल चेंज होगी इसकी। और नीचे चार्जिंग पत्ता, ये देखिए हम चार्जिंग पत्ता भी लेके आए हैं, स्पीकर भी लेके आए हैं। और ये है इसकी ओरिजिनल डिस्प्ले 100%, ये भी चेंज होगी इसके अंदर। और जो मेन है सबसे ज़्यादा, ये इसका बैक पैनल, ये भी नीचे से डैमेज हो चुका है। तो कस्टमर ने हमसे बोला भैया जैसा था बिल्कुल वैसा ही कर दो इसे वापस। और आप देख सकते हैं फाइनली हमने इसको बिल्कुल लाइक एज ए ब्रांड न्यू दोबारा तैयार कर दिया है। और अभी तैयार होके बिल्कुल चलाने लायक हो गया। तो अगर आपके फ़ोन में भी कुछ ऐसी कंडीशन है तो हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे उसे बिल्कुल ब्रांड न्यू बनाने में।